आज जो हमने पीसी बिल्ड किया है वो खास गेमिंग पर्पस के लिए है। ये अल्टीमेट गेमिंग पीसी है जिसमें हमने इंटेल कोर i9 का प्रोसेसर इस्तेमाल किया है 14900 के, जो कि अनलॉक्ड है, इसे आप बूस्ट कर सकते हैं। साथ ही मदरबोर्ड Z90 सीरीज का मदरबोर्ड इस्तेमाल किया जो कि गीगाबाइट ब्रांड का है। 8GB की गीगाबाइट की 4060 Ti में ग्राफिक्स कार्ड का इस्तेमाल किया है। 32GB का कोर्सियर ब्रांड का DDR5 सेगमेंट में रैम इस्तेमाल किया है। 2TB की NVMe SSD है, साथ में 1TB की NVMe SSD है, यानी टोटल 3TB का स्टोरेज होने वाला है। 750 वाट का गोल्ड सीरीज में गीगाबाइट का पावर सप्लाई है जो कि इन सभी कंपोनेंट्स को पावर सप्लाई देने के लिए सफिशिएंट है। साथ ही इस कंप्यूटर में हमने 240 mm का लिक्विड कूलर का इस्तेमाल किया है जो कि डीपकूल ब्रांड का है। इस कंप्यूटर में हमने जेब्रॉनिक्स की तरफ से जेब हार्मेस करके कैबिनेट आता है, उस कैबिनेट का इस्तेमाल किया है। ये कंप्लीट पीसी बिल्ड जो है 1,70,000 के आसपास बिल्ड हुआ है। अगर आप भी इस तरह का पीसी बिल्ड करवाना चाह रहे हैं गेमिंग सेगमेंट में तो स्क्रीन पे नंबर है, वहां से डायरेक्टली आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।